हेलो दोस्तों, राम राम सभी भाइयों को। आज हम आए हुए हैं बुचारा गांव में, जो कि हमारे गांव से 10 किलोमीटर दूर है। यह हमारे खेड़ा के भूमि जी महाराज, जो हमारे कुल देवता हैं। हम उनके दर्शन करने आए हुए हैं। तो दोस्तों, ये हमारे 3 अंकल लोग हैं जो अपना इंट्रोडक्शन दे रहे हैं, और हमारे श्याम अंकल इन दोनों की खिंचाई कर रहे हैं। तो दोस्तों, आज हम दर्शन करने के बाद यहाँ थोड़ी सी फोटो वगैरह खींच के हमारे लक्की काका, जो संजू को छेड़ रहा है, जो लखेरे के नाम से छिड़ जाता है। ओह, पता नहीं संजू अंकल क्यों हमारे लखेरे के नाम से चिढ़ जाता है। हमारे श्याम अंकल हमें गाइड कर रहे हैं बुचारा बांध के लिए, क्योंकि यहाँ बुचारा बांध बहुत फेमस बांध है हमारे एरिया का। तो ये वहाँ से दिखा रहे हैं कि देखो वहाँ बुचारा बांध है। हम आगे वहाँ जा रहे हैं। दोस्तों देखो, अब हम बुचारा बांध पे आ गए, जहाँ बंदरों से बच के कैसे ये नमकीन खाई जा रही है। यहाँ बंदर बहुत ही ज्यादा है। संजू भी यहाँ नमकीन को छुपा छुपा के खा रहा है, क्योंकि बंदर अटैक कर रहे हैं। दोस्तों, अब हम घर के लिए रवाना हो गए हैं, और हम तीनों लोग, चारों लोग अपनी बाइक पे बैठ के और घर निकल गए हैं। यहाँ अंकल ये बोल रहा है कि अभी कचौरी खिला दो। तो अंकल लक्की के पैसों की कचौरी खाने खाने के लिए खुश हो रहा है। तो दोस्तों, राम राम, जय श्री श्याम। आज के लिए इतना ही। लाइक शेयर कमेंट सपोर्ट बनाए रखें।